मॉर्निंग स्टूडेंट्स. गुड मॉर्निंग मैम. बेटा दैट डे वी हैड कंप्लीटेड प्रोटीन मेटाबॉलिज्म. अबाउट प्रोटीन वी हैड कंप्लीटेड ओनली द क्लासिफिकेशन ऑन बेसिस ऑफ न्यूट्रिशन. तो दैट इज कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट प्रोटीन इज देयर. ओके नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू टॉपिक फ्रॉम द न्यू मॉड्यूल. That is carbohydrate. Okay. So carbohydrate in our diet, it is present in abundant amount. Carbohydrate. These are most abundant organic molecule, and it is present in more amount in nature. Okay. They are composed of carbon, hydrogen and oxygen. This carbohydrate, it means hydrate of carbon. So some of the carbohydrate, they have empirical formula, that is the CH2O. Okay, so CH2O, and here if we put two, so then H will become four and O will become again two, like that. So N, actually here we take the value of N, means the number of carbon more than three, not less than three. Okay, so this carbohydrate, then they will form hydrate of carbon. So there are several non-carbohydrate compounds, for example acetic acid, which has formula C2H4O2, means again they are similar in that CH2O formula, but it is not a carbohydrate. Again, lactic acid, which is having formula C3H6O3, but still it is not the carbohydrate. Okay, some of the carbohydrate, for example rhamnohexane, it has a formula C6H12, but O5 is there. Then deoxyribose, the oxyribose sugar, it has a formula C5H10, but oxygen is 4, but still they are carbohydrate. Means there are some exception about the carbohydrate formula. Okay, so that's why carbohydrate cannot always be considered as a hydrates of carbon. So how can we will define this carbohydrate? Carbohydrate, it is defined as polyhydroxyaldehydes or ketones or compounds which produced on hydrolysis. So carbohydrate ko define karna hai hame, to hum kis tarah se usko define karenge ki carbohydrate are the polyhydroxyaldehydes or ketones or compounds which produce them on hydrolysis. This is the proper definition of carbohydrate. This term sugar, it is applied for the carbohydrate which is soluble in water and which is sweet in taste. Jo sweet taste mein hai, soluble hai water mein, usse hi hum sugar kehte hain. So sugar is nothing but the carbohydrate. Okay? As I had already told you, the carbohydrate, it is present in abundant amount in our diet. हमारे diet में जो है तो वो abundant amount में present है. अब ये abundant amount में क्यों present है? Because of their function. So what are the main important functions of carbohydrate? The first function is it is a source of energy.
को मोस्ट अबंडेंट डाइटरी सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर ऑल ऑर्गेनिज्म इज द कार्बोहाइड्रेट. देन कार्बोहाइड्रेट्स दीज आर प्रीकर्सर फॉर सो मेनी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लाइक फैट्स अमाइनो एसिड्स दे आर फॉर्म फ्रॉम दिस कार्बोहाइड्रेट. देन कार्बोहाइड्रेट्स as a glycoprotein and the glycolipids, they participate in the formation of cell structure or means cell membrane and cellular functions like cell growth, adhesion and fertilization. All these processes occur with the help of this glycoproteins and the glycolipids, which is again one of the form of carbohydrate. The next function of this carbohydrate is they are structural component of many organisms, means fibers, which we call the cellulose of plant or the exoskeleton of some insects and cell wall of the microorganism, they are made up of carbohydrate. The next function is carbohydrate, they act as a storage form of energy. So excess carbohydrate that will get deposited in the form of glycogen, which is a storage form of energy, so that then there will be immediate demand of energy that will satisfy the energy. Okay, so this is about the functions of carbohydrate. Do you understood? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. To main function, ध्यान में रखना है कि it is the main source of energy. The second function, it is the precursor for many organic compound like fats and proteins. Then third function, these carbohydrate, they participate in the formation of cell structure, cell membrane and the cellular factors, means they will perform cellular functions like the cell growth, adhesion, fertilization. The next function, they are the structural components of many organisms. So cellulose, which is present in the plants, then exoskeleton of the insects and the cell wall of so many organisms, they are made up of carbohydrate. And the last function is, it acts as a storage for energy, and when there will be immediate demand of energy, so that will satisfy the energy component. Okay. Now, what is the classification of carbohydrate? So carbohydrates, they are referred as saccharides. Saccharide, actually, this word, it is a Greek word, and which means sugar. So they are broadly classified into three main groups: monosaccharides, oligosaccharides, and the polysaccharides. Mono means one, when more than one, then oligo, and poly, so many. Okay, and saccharides, just now I had told you, what is the meaning of saccharide? The meaning of saccharide is sugar. So here, this categorization, it is based on the number of sugar units. Okay. So here, mono and oligosaccharides, they are sweet in taste. They are crystalline and they are easily soluble in water. And that's why we call them as a sugar. So let's see about
monosaccharides. Mono means single, one. So these monosaccharides, they are the simplest form of carbohydrate, and they are just referred as a simple sugar. They have general formula, that is C6H. Here we take C6H2O outside the bracket N. And these carbohydrates, they are not hydrolyzed further because they are simpler one. Monosaccharides, they are divided into different category. So that is depend on the functional group which is attached to the carbon atom. So they are categorized into mainly two groups. One is aldose group and second is ketose group. So aldose group, even functional group, will be aldehyde. So that time they are considered as a aldose group. So example of these aldose group are glyceraldehyde and the glucose. Then ketosis. So ketosis, when the functional group will be ketone group, then they are referred as ketosis. So dihydroxyacetone or fructose, these are examples of this ketosis. So based on number of carbon atoms, these monosaccharides, they are trioses, means when the three carbon will be present, then they are called as trioses. When four carbon will be present, then they are called as tetroses. Five carbon will be present, then they are called as pentoses. Six carbon will be there, then they are called as hexoses. Seven carbon will be there, then they are called as heptoses, and so on. So these terms, along with the functional group, they are used when the name of these monosaccharides are given. So glucose, it is the aldohexone, because in glucose, six carbons are present. And so glucose, it is the aldohexone, and fructose, it is the ketohexone. Okay. So here, yes. मैम मतलब कार्बन एटम सेम रहेगा बस स्ट्रक्चर में डिफरेंस आएगा ना. हाँ हाँ और मतलब जो फंक्शनल ग्रुप रहेगा ना बेटा उसमें हाँ, तो में कोई ना कोई फंक्शनल जैसे अल्डिहाइड ग्रुप रहेगा या कीटोन का ग्रुप रहेगा. अदरवाइज जो नंबर ऑफ कार्बन है तो वो सेम रहेंगे. ठीक है. यस. तो जब यहाँ पर जो है तो अल्डिहाइड ग्रुप जब अटैच होता है तो अल्डिहाइड ग्रुप में जो CHO लगेगा स्ट्रक्चर में. I am not able to hear you properly. मैम मतलब मैं बोल रही थी कि मतलब दोनों जैसे ग्लूकोज C6H12O6 और फ्रुक्टोज भी C6H12O6 मतलब दोनों में कार्बन एटम सेम है बट स्ट्रक्चर के वक्त ग्लूकोज में अल्डिहाइड में CHO ग्रुप लगेगा और फ्रुक्टोज में कीटोन ग्रुप लगेगा. कीटोन ग्रुप लगेगा. यस. हाँ मतलब यस. ठीक है. तो यहाँ पर जो है जो एग्जाम्पल्स हम लोग अब जैसे देखते हैं तो देखो ट्रायोसिस में अभी अपन ने जो कहा कि थ्री कार्बन प्रेजेंट होते हैं. ठीक है. तो थ्री कार्बन अगर है तो जैसे C3H6 और O3 ये उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हुआ C3H6 और O3. लेकिन वहां पर जो है तो अल्डिहाइड ग्रुप अगर अटैच है तो उसका नाम हो जाएगा ग्लिसराल्डिहाइड और वहां पर अगर कीटोन ग्रुप प्रेजेंट है तो उसका नाम हो जाएगा डायहाइड्रोक्सी एसीटोन. जबकि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है तो वो सेम रहेगा दैट विल बी C3H6O3. डू यू अंडरस्टूड. यस मैम. समझ में आया बेटा. ठीक है. वैसे ही अगर जैसे फोर कार्बन प्रेजेंट है तो वो C4H8O4 हो गया.
अब C4H8O4 यहाँ पर जो है तो अल्डोज ग्रुप अगर है तो उसका नाम हो जाएगा एरिथ्रोज, और अगर वो कीटोज ग्रुप है तो वो हो जाएगा एरिथ्रुलोज। ठीक है, तो इस तरह से ये नेम चेंज होगा। अगर 5 कार्बन है तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा C5H10O5, तो अल्डिहाइड ग्रुप है तो उसका नाम हो जाएगा राइबोज, और अगर कीटोन ग्रुप है तो उसका नाम हो जाएगा राइबुलोज। देन 6 अगर कार्बन है तो C6H12O6, ये उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा। देन इफ द अल्डिहाइड ग्रुप इज प्रेजेंट देन इट इज कॉल्ड एज ग्लूकोज, और अगर कीटोन ग्रुप है तो देन इट इज कॉल्ड एज फ्रुक्टोज। ठीक है, अगर 7 कार्बन है तो C7H12O7, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला या फिर उसको एम्पिरिकल फॉर्मूला बोलते हैं अपन। तो अल्डोज यानी अल्डिहाइड ग्रुप अगर है तो उसका नाम हो जाएगा ग्लूकोहेप्टोज, और अगर कीटोन ग्रुप है तो उसका नाम हो जाएगा सुडोहेप्टुलोज। तो इस तरह से उसके नेम चेंज होंगे। ओके, डू यू अंडरस्टूड दिस वन? यस मैम। तो नेक्स्ट है ऑलिगोसैकेराइड। अब ऑलिगो मीन्स फ्यू, जैसे हमने मोनो का मीनिंग देखा, मोनो मीन्स सिंगल वन, वैसे ऑलिगो का मतलब होता है फ्यू, जब कुछ जैसे नियर अबाउट जो है तो 2 to 10 मोनोसैकेराइड जो है तो वो कंबाइन होते हैं, तो वो कंबाइन होकर जो है तो ऑलिगोसैकेराइड बनाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर जो है तो एग्जैक्टली कितने मोनोसैकेराइड यूनिट्स जो है तो इसमें प्रेजेंट है, उस हिसाब से जो है तो उसका वापस से डिवीजन होता है। लाइक अगर 2 मोनोसैकेराइड है तो उसको डायसैकेराइड्स कहा जाएगा, अगर 3 है तो उसको ट्राइसैकेराइड कहा जाएगा, 4 है तो टेट्रा, लाइक दैट। तो इस तरह से जो है इसका सब सब यूनिट्स जो है तो उसका क्लासिफिकेशन होते जाएगा। अब लास्ट में जो है वो है पॉलीसैकेराइड्स। तो पॉली मीन्स सो मेनी। अब यहाँ पर पॉलीमर्स जो है मोनोसैकेराइड्स के, जब मॉलिक्यूलर वेट जो है तो बहुत ज्यादा रहेगा, मे बी मिलियंस तक रहेगा, देन इट इज कॉल्ड एज पॉलीसैकेराइड्स। तो ये जो पॉलीसैकेराइड्स है दे आर टेस्टलेस, उसमें शुगर नहीं होती तो दे आर नॉट स्वीट इन टेस्ट, दे आर टेस्टलेस एंड दे फॉर्म कोलाइड्स। जो कोलाइडल सॉल्यूशन है तो वो फॉर्म करेंगे बिकॉज दे आर इनसोल्युबल इन वॉटर, वो इनसोल्युबल होते हैं वॉटर में, तो वो हिट्रोमॉर्फिक सॉल्यूशन बनाते हैं। और यहाँ पर जो है तो ये पॉलीसैकेराइड्स वापस से 2 इसमें डिवाइड किया गया है, एक है होमोपॉलीसैकेराइड और दूसरा है हिट्रोपॉलीसैकेराइड। तो जब एक ही जैसे मोनोसैकेराइड्स जो है कंबाइन होंगे तो वो बनाएंगे होमोपॉलीसैकेराइड, अगर वो अलग अलग तरह के मोनोसैकेराइड्स रहेंगे और वो कंबाइन होकर जब लिंक होंगे वो पॉलीसैकेराइड बनाएंगे तो देन इट इज कॉल्ड एज हिट्रोपॉलीसैकेराइड्स। समझ में आ रहा है बेटा? यस मैम। ओके, अब यहाँ पर मोनोसैकेराइड का स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट कैसा रहेगा, तो यहाँ हम देखते हैं मोनोसैकेराइड्स के बारे में। तो स्टेरियो आइसोमेरिज्म जो है तो ये एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर होता है मोनोसैकेराइड्स का। अब स्टेरियो आइसोमेरिज्म क्या है, तो स्टेरियो आइसोमेरिज्म ये जो है तो कंपाउंड्स है जिनका सेम स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होता है लेकिन उसका स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन जो होगा तो वो अलग रहेगा। मीन्स यहाँ जो है तो जो चेंजेस होते रहेंगे उनके डायरेक्शन में जो है तो चेंजेस होते हुए हमको दिखाई देगा। तो यहाँ पर कार्बन जो है ये एसिमेट्रिक रहेगा, जब ये जो है तो अलग अलग 4
एटम्स या ग्रुप को जो है तो अटैच रहेगा. तो नंबर ऑफ एसिमेट्रिक कार्बन एटम्स जो है ये डिटरमाइन करता है कि ये आइसोमर्स जो है जो भी गिवन कंपाउंड के हैं तो वो इक्वल है या नहीं है. तो ग्लूकोज में 4 असिमेट्रिक कार्बन प्रेजेंट होते हैं. अब ग्लूकोज में 4 असिमेट्रिक कार्बन होने के वजह से ग्लूकोज के आइसोमर्स जो है तो 4×4 यानी 16 पॉसिबिलिटी रहेगी. या ऐसे बोलो कि ग्लूकोज के जो है तो 16 आइसोमर्स होते हैं. ठीक है. अब यहाँ पर ग्लिसराल्डिहाइड जो है तो अगर हम इसको कंसिडर करते हैं तो ग्लिसराल्डिहाइड में कितने कार्बन होते हैं तो 3 कार्बन प्रेजेंट है. अब ये जो 3 कार्बन है उसको अपन ट्रायोज बोलते हैं और ये सिंपल फॉर्म के मोनोसैकेराइड इसमें प्रेजेंट रहते हैं. इसमें सिर्फ 1 कार्बन एसिमेट्रिक कार्बन आइटम प्रेजेंट होता है. ये जो है इस वजह से सिर्फ 2 स्टेरियो आइसोमर्स बनाते हैं और ये कार्बोहाइड्रेट के लिए जो है तो हम चूज करते हैं. यहाँ पर जो है तो जो बहुत सारे स्ट्रक्चर जो है अदर कार्बोहाइड्रेट के वो ग्लिसराल्डिहाइड से ही मोस्टली जो है तो रिप्रेजेंट होते हैं. तो यहाँ पर जो है मैं कुछ मोनोसैकेराइड्स के नेम और वो हमारे बॉडी में कहाँ पर मिलते हैं उसका इम्पोर्टेंस क्या होता है वो हम अभी डिस्कशन करेंगे. तो सबसे पहले हम जो ट्रायोज में ग्लिसराल्डिहाइड है तो उसके बारे में बात करेंगे. तो ये ग्लिसराल्डिहाइड ये हमें कहाँ पर मिलेंगे तो दे विल बी फाउंड इन द सेल एज अ फॉस्फेट ग्रुप. वो फॉस्फेट फॉर्म में हमको सेल में मिलेंगे. अब इसका फंक्शन क्या होता है तो ये एक इंटरमीडिएट का काम करता है जब ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस होती है. ग्लाइकोलाइसिस यानी जब देखो ग्लूकोज का कन्वर्शन पाइरूवेट या पाइरूविक एसिड में होता है उस प्रोसेस को हम ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं. उसमें एक इंटरमीडिएट करके जो है ये ग्लिसराल्डिहाइड का यूज होता है. दूसरा जो ट्रायोसिस में ही दूसरा जो है वो है डायहाइड्रोक्सी एसीटोन. अब डायहाइड्रोक्सी एसीटोन ये जो है तो ये भी सेल में ही हमको फॉस्फेट फॉर्म में देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पर जो है तो ये भी ग्लाइकोलाइसिस में इंटरमीडिएट का काम करता है. ठीक है. देन टेट्रोसिस में डी एरिथ्रोज ये जो है तो उसका एग्जाम्पल है. ये हमको हमारे बॉडी में कहीं पर भी देखने को मिलेगा. ठीक है. और ये जो है तो एक इंटरमीडिएट का काम करता है जब कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस होती है. देन पेंटोसिस में बहुत सारे एग्जांपल्स हम दे सकते हैं. तो पेंटोसिस में डी राइबोज जो है तो ये वाइड स्प्रेड है एज अ कंस्टिट्यूएंट ऑफ आरएनए और न्यूक्लियोटाइड्स का. न्यूक्लियोटाइड्स और आरएनए जो है तो इसमें हमको डी राइबोज देखने के लिए मिलेंगे. अब इसका डेफिनेटली अगर वो हमें डीएनए में मिल रहे हैं तो उसका फंक्शन क्या रहेगा तो वो स्ट्रक्चर फॉर आरएनए के लिए रिस्पॉन्सिबल है. न्यूक्लियोटाइड्स जो है तो वो बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है. और इसके अलावा जो है तो जो एटीपी एनएडी एनएडीपी ये जो कोएंजाइम्स है इनके फॉर्मेशन के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल है. देन डी डीऑक्सीराइबोस ये जो है तो ये डीएनए का एक कंस्टिट्यूएंट है और डेफिनेटली डीएनए के स्ट्रक्चर के लिए ये रिस्पॉन्सिबल रहेगा. डी राइबुलोज जो है तो वो मेटाबॉलिज्म जब होता है उस समय में प्रोड्यूस्ड होता है और ये जो है तो एक अच्छा इम्पोर्टेंट ऐसा मेटाबोलाइट है. ये हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट ये जो मेटाबॉलिज्म होता है तो इसमें इसका रोल होता है. ये सब जो है तो आप नेक्स्ट सेशन में पढ़ोगे. ठीक है. उसके बाद में डी झाइलोज जो है तो डी झाइलोज ये ग्लाइकोप्रोटीन और गम्स का एक कंस्टिट्यूएंट है.
तो ये क्या काम करेगा, ये ग्लाइकोप्रोटीन के फंक्शन में इन्वॉल्व रहेगा। देन एल ज़ेलुलोज जो है, तो एल ज़ेलुलोज ये एक इंटरमीडिएट है यूरोनिक एसिड पाथवे का। अगेन ऑल दिस थिंग यू विल स्टडी इन बायोकेमिस्ट्री नेक्स्ट इन नेक्स्ट सेशन, ठीक है। अब ये जो है तो ये यूरिन से एक्सक्रीट होता है, ये जो है तो पेंटोसूरिया बनाने के लिए हेल्पफुल रहेगा। बी लाइजोक्स, लाइजोक्स जो है तो ये हार्ट मसल में प्रेजेंट होता है और ये जो है तो एक कंस्टिट्यूएंट है हार्ट मसल का। देन हेक्सोजेस के बारे में अपन अगर बात करें तो हेक्सोजेस में डी ग्लूकोज ये सबसे पहला एग्जांपल है, ये कंस्टिट्यूएंट है पॉलीसेक्राइड्स का, मीन्स स्टार्च है या फिर ग्लाइकोजन है, सेलुलोज है, डायसेक्राइड्स में माल्टोज, लैक्टोज, सुक्रोज, ये सब में जो है तो ये हमको देखने के लिए मिलेगा। एंड इट इज ऑल्सो फाउंड इन द फ्रूट्स, जो फ्रूट्स हम खाते हैं उसमें भी ये प्रेजेंट है। तो ये क्या काम करेगा, ये शुगर फ्यूल जो है तो कहलाता है हमारे लाइफ के लिए, ये यूरिन से एक्सक्रीट होता है इन द पर्संस हु आर सफरिंग फ्रॉम डायबिटीज। उसके बाद में ये जो है तो प्लांट्स में एक स्ट्रक्चरल यूनिट का काम करता है, सेलुलोज बनाता है। देन सेकंड जो है गैलेक्टोज, तो ये मिल्क शुगर जो है लैक्टोज इसका एक कंपोनेंट है और ये क्या काम करेगा, ये जो है तो ग्लूकोज लैक्टोज का ग्लूकोज में कन्वर्शन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर ग्लूकोज में कन्वर्शन नहीं हुआ तो देन वी मे सफर फ्रॉम गैलेक्टोसेमिया नाम का एक डिसऑर्डर होता है। देन डी मैनोज जो है तो ये प्लांट पॉलीसेक्राइड्स में देखने के लिए मिलेगा, एनिमल के ग्लाइकोप्रोटीन्स में ये देखने के लिए मिलेगा। एंड व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इट, तो इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ पॉलीसेक्राइड्स। देन डी फ्रुक्टोज, तो डी फ्रुक्टोज इट विल प्रेजेंट इन द फ्रूट्स एंड इन द हनी, ये एक जो है तो इंसुलिन का कंपोनेंट है, सुक्रोज का भी एक कंपोनेंट है। इसका इम्पोर्टेंस अगर हम बोले तो इसका इम्पोर्टेंस ये है कि ये फॉस्फेट्स जो है इसके फॉस्फेट जो है तो ये इंटरमीडिएट का काम करते हैं ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में। तो ये सभी जो हम नेम ले रहे हैं ये सब आपको बायोकेमिस्ट्री में आगे पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है। देन अगर हम हेप्टोसिस की एग्जांपल का बात करते हैं तो डी सुडोहेप्चुलोज ये पहला एग्जांपल आएगा जो कि हमें प्लांट्स में देखने के लिए मिलेगा। अब इसमें जो है तो 7 फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, तो ये एक इंटरमीडिएट का काम करता है हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट में जो कि, और दूसरी बात ये जो है तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में भी इन्वॉल्व होता है। देन अब हम बात करते हैं डायसेक्राइड्स की। अब डायसेक्राइड्स में जो है तो हम इसको कैटेगराइज करते हैं सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज में। तो सुक्रोज जो है ये एक कंस्टिट्यूएंट है केन शुगर में, बीट शुगर में, पाइनएप्पल में पाया जाता है और ये जो है तो हमको कैलोरीज सप्लाई करने का काम करता है। देन लैक्टोज इट इज कॉल्ड एज मिल्क शुगर, तो डेफिनेटली इट इज प्रेजेंट इन मिल्क। अब ये क्या काम करेगा, ये जो है तो ब्रेस्ट मिल्क जो होता है तो उसमें प्रेजेंट होता है, तो ये कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करेगा इन्फेंट्स को। अगर लैक्टेज डेफिशिएंसी होती है, लैक्टेज ये जो है तो एंजाइम है कि जो क्या काम करेगा, तो इसका डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा। तो अगर ये लैक्टेज डेफिशिएंसी होती है तो उससे जो है जो बेबीज होते हैं उनमें फ्लैचुलेंस और डायरिया होता है।
फ्लैचुलेंस यानी बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है तो उनके इंटेस्टाइन में गैसेस फॉर्म होती है, ठीक है। देन थर्ड जो डायसेक्राइड है दैट इज द माल्टोज। तो माल्टोज जो है ये प्रोडक्ट है स्टार्च हाइड्रोलाइसिस का, और ये जो है तो जब सीड्स का जर्मिनेशन होता है उस समय में ये हमको देखने के लिए मिलेगा। ये एक अच्छा इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है जिसकी जरूरत हमें जो है तो स्टार्च के डाइजेशन के लिए होती है। डू यू अंडरस्टूड दिस वन? यस मैम। इतना समझा बेटा? यस मैम। ठीक है। यहाँ पर जो है तो डी और एल आइसोमर्स क्या है तो ये मुझे आपको बताना है। या यहाँ पर एक्चुअली आई एम हैविंग सीवियर पेन इन माय लेग्स, दैट्स व्हाई आई एम नॉट एबल टू स्टैंड। तो आज मैं बोर्ड पर नहीं पढ़ा रही हूँ आपको इसके स्ट्रक्चर जो है, तो भी स्ट्रक्चर आई विल एक्सप्लेन दिस पार्ट लेटर ऑन, ठीक है। अब हम जो है तो डायरेक्टली ग्लूकोज के स्ट्रक्चर पर चलते, ठीक है। तो मुझे एल और डी और एल आइसोमर्स जो है तो ये पढ़ाना है, लेकिन मैं कल पढ़ाती हूँ आप लोगों को। अब हम जो चल रहे हैं तो स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज पे। यहाँ पर जो है तो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर अगर हमको अच्छे से समझना है तो डेफिनेटली यहाँ जो है तो हम उसका जो है तो हेमिकेटल्स या हेमी एसिटल्स जो है तो इस तरह से ये जो है तो अगर प्रेजेंट है, यानी अल्डिहाइड और कीटोन जो है तो जब रिएक्ट होते हैं अल्कोहल से तो हमें इस ग्लूकोज मिलता है, और ये स्ट्रक्चर जो है तो हम इजीली स्टडी कर सकते हैं। तो जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप बोले तो ओएच ग्रुप जो है मोनोसैकेराइड्स का, ये जब रिएक्ट होता है उसके ओन अल्डिहाइड या कीटोन फंक्शनल ग्रुप से तो ये हेमी एसिटल या हेमिकेटल ये जो है तो स्ट्रक्चर बनाएगा। अब अल्डिहाइड ग्रुप जो है ग्लूकोज का तो वो फर्स्ट कार्बन पे प्रेजेंट होता है और वो रिएक्ट होता है अल्कोहल ग्रुप के साथ में, और जो यानी अल्कोहल ग्रुप का जो C5 यानी फिफ्थ कार्बन जो होता है उसके साथ में ये रिएक्ट होता है, और वो रिएक्ट होने के बाद में यहाँ पर जो है तो दो तरह के हमको साइक्लिक हेमी एसिटल्स देखने के लिए मिलेंगे, एक है अल्फा और दूसरा है बीटा। तो जो कॉन्फ़िगरेशन है ग्लूकोज का ये कन्वीनियंटली हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये कन्वीनियंटली रिप्रेजेंट करने के लिए हम जो है तो दो तरह के स्ट्रक्चर का यूज करते हैं, एक है फिशर फॉर्मूला और दूसरा है हैवर्ड प्रोजेक्शन फॉर्मूले। तो दो तरह से उसका रिप्रेजेंटेशन जो है तो वो किया जाता है। यहाँ पर पायरानोज और फ्यूरानोज का स्ट्रक्चर हम देखते हैं। जो हैवर्ड प्रोजेक्शन फॉर्मूले कहा तो ये जो है यहाँ पर सिक्स मेंबर, कर लेती हूँ बेटा ये ठीक है। ओके मैम। ओके मैम। ओके मैम। ओके मैम, टेक केयर। मैम कल 9 बजे से है ना क्लास? क्या बेटा? मैम कल 9 बजे क्लास आपका। अच्छा ठीक है। हाँ टाइम टेबल चेंज हो गया। ठीक है ठीक। ओके मैम। टेक इट एट 9 o'clock। ओके मैम। थैंक यू मैम। थैंक यू मैम।